पुरानी सूसी में आप सबको सलाम मेरा नाम पास्टर नई अफसल है और मेरा ताल शिफाया बैत हजा बुलगापुर सरुदा से है और आज इस YouTube चैनल जिसका नाम जागो मसीहो जागो की पहली वीडियो में अपलोड करने जा रहा हूँ और इस YouTube चैनल के बनाने का मकसद जो है वो ये है कि लॉकडाउन के दिनों में चूँकि आज कल पास्टर जो हैं वो घरों में नहीं विज़ट कर रहे सो मेरा ये मकसद था कि इस वीडियो के जरिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक खुदा के कलाम को पहुँचा सकूँ और इस यूट्यूब चैनल के जरिए से हम हर रोज़ गुदाव के कलाम में से कुछ सीखेंगे और जानेंगे कि खुदा हमसे क्या बोल रहा है सो आज सबसे पहले हम आज देखेंगे खुदा के कलाम में से नए ऐतनामे में से यानी अहद जदीद में से रोमियों के नाम फलूस रसूल का खत उसका तेरवा आबा और उसकी ग्यारहवीं आय और हम कला में कुछ यूँ लिखा है और वक्त को पहचान कर ऐसा ही करो इसलिए कि अब वो खड़ी आ पहुँची कि तुम नींद से जागो क्योंकि जिस वक्त हम ईमान लाए थे उस वक्त की नस्बत अब हमारी नजात नज़दीक है पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हम सभी के लिए हो खुदा की शुक्रगुजारी गुज़ारी मेरे अजीजों अगर हम रोमियो के ख़त में से इसका बैकग्राउंड जो है वो देखें सो इस खत का जो सन तसनीफ़ है वो सतावन और अठावन ईस्वी है तकरीबन सतावन और अठावन ईस्वी इस और इसका जो लिखने वाला है सभी इसे वाकिफ़ है पालूस रसूल और उसका एक मावन भी था जिसको तरतीूस कहा जाता है और इस वक्त जब यह ख़त लिखा जा रहा था पालूस जो है वो क्रंथस में मेंूस के घर में थे और गेूस के घर का जो हवाला है और कातिब का नाम यानी तरतीस अगर इसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो ये हवाला आप नोट कर सकते हैं रोमियो सोला बाप उसकी बाईस और तेईस साइड इसके अंदर इन दोनों शख्सियात के बारे में लिखा हुआ है। अगर हम रोमियों के खत के बारे में देखेंगे क्या पालूसून इसका वजूद उसके वसीला से हुआ जीतो बहुत सारे जो खुदा के खादम हैं और अगर हिस्ट्री में भी देखा जाए तो हकीकत पालूस कभी रोम गया ही नहीं था लेकिन किस तरह हमारे जहनों में ख्याल आता है कि ये ग्लिसिया जो है वजूह में आए मेरे चीज़ो ईदेपैथिकोस यानी अमाल दो बात में जब हम देखते हैं कि शगिदों का जब रूह कुस नाजिल होता है तो उस वक्त वो रूह कु से भर कर खुदा के कलाम को कितनी कुदरत के साथ खुदा के रहनुमाई में उसके रूह कुछ की रहनुमाई में बहुत सारे लोगों तक खुदा का कलाम पहुँचाते हैं और पत्रस के ही बाज़ में हम देखते हैं कि पत्रस का बात जो है उसमें तीन हज़ार के करीब लोग जो है वो दबल उस को कबूल करते हैं और उस वक्त ख्याल किया जाता है कि बहुत सारे ममालिक लोग उस वक्त वहाँ पर मौजूद थे और रोम के लोग भी शायद उनमें मौजूद थे और जो वहाँ से जब रोम को वापस जाते हैं तो आहिस्ा आहिस्ा रोम की कलिसिया जो है वो वजूद में आती है अब अगर हम इस आ, खत की अहमियत के बारे में देखें वैसे तो इस कलाम के इस खत की बहुत ज़्यादा अहमियत है लेकिन अगर हम स्कॉलर जो बाइबल स्कॉलर हैं उनकी राय देखें जाने तो मार्टन लूथर जो खुदा के कलाम का बहुत बड़ा एक अच्छा उस्ताद था जिसको पैंती तहरीक का पानी भी कहा जाता है उसका बयान अगर हम देखें तो वो कहता है कि रोमियो का खत नए अदब में से सरदार किताब है और वो कहता है कि इसे हर रोज़ पढ़ना चाहिए क्योंकि ये रोज़ की ये रूहानी रोटी है और हम जितना ज़्यादा इसको पढ़ेंगे हमें उतना ही ज़्यादा इससे लुफानंदोज़ होना पड़ेगा होंगे हम तरक़ीकत वो ये बयान करना चाहता है अब अगर हम आयत की तरफ़ आए जो आयत अभी हमने खुदा के कलाम में से पढ़ी है सो लिखा है वक्त को पहचान कर ऐसा ही करो इसलिए कि आपको घड़ी आ पहुंची है मेरे चीजों बहुत सारे खुदा के खुदाम जो है वो सोशल मीडिया के जरिए से लोगों तक ये खुदा के क्राम की, की बातें पहुँचा रहे कि वक्त बहुत नज़दीक है और यसूसी जल्द अपने लोगों को लेने के लिए आ रहे हैं लेकिन अगर हम देखें तो कोरोना वायरस जो है इसकी वजह से बहुत सारे लोग जो हैं वो मायूसी का शिकार है ये सारी बातें जो हैं कलाम हमें बयान करता है कि ये एंड डेज के जानब हमें लेके जा रही है और हमें मालूम नहीं खुदा यसुम सी कब आ जाए और इस यूट्यूब चैनल का जो टाइटल है जागो मसीहो जागो इस कलाम की इस आयत में भी हम देखते हैं कि लिखा है कि अब वो घड़ी अब पहुंची है कि तुम नींद से जागो दरक़ीकत मेरा इस यूट्यूब चैनल के शुरू करने का मकसद भी यही है कि हम जो नसी पर इस्तेमाल लाते हैं हमें जागने की ज़रूरत है क्या हम सो तो नहीं के क्या हम रूहानी तौर पर मुर्दा तो नहीं होंगे खुदा हमसे मुखातिब है खुदा ये चाह रहा है कि हम जाग जाए अगर हम इसी ताल्लुक़ से क्रॉस रेफरेंस में देखें तो क्रंथियों के नाम फलूस का जो पहला खत है उसके पंद्रह बाग की चौंतीसवीं आयत में लिखा है कि रात होने के लिए क्या करो होश में आओ खुदा ये कहता है कि हमें होश में आने की जरूरत है क्योंकि हम दुनिया की फिक्र तद में इतने फंसे हुए हैं गुनाह की गफलत में इतने जकड़े हुए हैं कि हमें वक्त है हमारे पास ये वक्त कलाम के मुताबिक लिखा हुआ है कि वक्त को हनीमत जानो एफ के खात उसका पाँच गां में हम देखते हैं कि खुदा कहता है कि वक्त को गनीमत जानो क्योंकि दिन बुरे हैं और मेरे जीज़ों आप सभी इन दिनों के बारे में जानते हैं कि ये वाकई ही दिन जो है ये कितने बुरे चल रहे हैं हमें इस वक्त को अवेल करने की ज़रूरत है हमें ये खुदा ने वक्त दिया है ताकि हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करें कि आया हम नदानों की तरह चल रहे हैं या अक्लमंदों की माने चल रहे हैं खुदा के कलाम में से एक बड़ी खूबसूरत आयत है पहला तसनी और उसका पांचवा बाप और उसकी छठी आयत में पस औरों की तरह सोए ना रहे बल्कि जागते और होशियार रहे खुदा ये हमसे कह रहा है कि हम औरों की माने सोए ना रहे खुदा हमसे मुखातब है जाग मसी ही जाग हम हाँ जो यसु मसीह के नाम के कहलाते हैं हमें खुदा कह रहा है कि हमें जागने की जरूरत है अनाजीर में हम दस कवारियों की मिसाल पढ़ते हैं और देखते हैं कि कैसे उनमें से पांच कवारियां जो थी वो बड़ी अक्लमंद और होशियार थी और वो जाग रही थी उन्होंने अपने तेल की कुपियाँ जो है वो भरी हुई थी लेकिन उनके बरक्स जो पांच थी वो बड़ी ही सुस्त और लापरवाह थी और उन्होंने अपनी कुपियों में तेल नहीं भरा और हम देखते हैं कि उसी तमसील में हम देखते हैं कि जब दुल्हा आ जाता है तो वो जिन्होंने कुपियों में एक्स्ट्रा तेल तो रखा होता है उनकी मशले जब जलती रहती हैं और तेल कम हो जाता है तो वो उससे और ज़्यादा तेल लेके उसको इसलिए उसमें डाल लेती हैं कि हमारी मछलें जो है वो कुछ ना जाए ताकि हम दुल्हे के इंतजार में जागती रहें और मेरे जीजों वो पांच ही जकबंद थी वो उस दुल्हे के साथ जा सकी आज हमें अपनी ज़िंदगी पर गौर करने की ज़रूरत है क्या हम सो तो नहीं रहे क्या हम रूहानी तौर पर मुर्दा तो नहीं हो चुके खुदा हमसे कह रहा है कि जाग मसीही जाग क्योंकि खुदा ने अपने बेटे को खुदा बाप ने अपने बेटे को दुनिया में इसलिए भेजा ताकि लोग जो यूसु मसीह को कबूल करते हैं वो उस ज़िंदगी को हासिल करें जो कसरत की ज़िंदगी है और खुदा यसु मसी ने अपने मुबारक ज़ुबान से कहा कि तुम दुनिया के नूर हो हम अगर दुनिया के नूर हैं तो हमें क्या है हमें दिखना चाहिए लोगों के दरमियान कि वाकई ही हम में खुदा का कलाम पाया जाता है हम खुदा के लोग हैं मेरे अजीजों आज मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि जैसे हम एक गीत गाते हैं कि वो लोग जो गुनाह की गफलत में सो रहे हैं उनको हिला हिला के जगाने की ज़रूरत है बहुत सारे लोग कोरोना वायरस के दिनों में आज एक दूसरे से कहते हैं कि तूने हाथ धोया है या नहीं आज सोशल डिस्टेंस रखा जा रहा है कलीसिया के बनाए जाने का मकसद भी यही था कलीसिया का मकसद और उसका मायना भी यह है कि ऐसे जमात जो दुनिया की आलूगी से अलग की गई है मेरे जुजो हमें उन गुना आलूदा दुनिया में से कट होकर रहना है ताकि अपनी ज़िंदगी से खुदा के नाम को जला दें और खुदा मैं दुआ गो हूँ कि खुदा आज के कलाम के वसीला से ना सिर्फ मुझे बल्कि देखने वाले और सुनने वाले सभी लोगों को बड़ी बरकत है मैं एक छोटी सी दुआ करूँगा आए हम सब अपने सरों को झुकाएं आसमानी बाप तेरे बेटे यस्सु मसी नाशरी के नाम से तेरी शुक्र गुज़ारी करता हूँ खुदा तेरे पाक कलाम के लिए जो जिंदगियों को तब्दील करने की कुदर रखता है खुदा आज के कलाम के वसीला से तो अपने लोगों को खुदा ये याद दिलाना कि किस तरह वो अपनी ज़िंदगी को बसर कर रहे हैं और तू कहता है कि जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पढ़ो ख़ुदा अपने लोगों को उठा खड़ा कर तेरा पाकरू उन्हें तहरीक बख्शे ताकि वो उस नींद से जो खुदावन रूहानी तौर पर सो चुके हैं वो जागे वो जागे क्योंकि दुल्हा खुदा में से जल्द आने वाला है ताकि हम अपने आप को तैयार करें इस कलाम के वसीला से खुदा खुदाम सुनने वाले और देखने वाले सभी लोगों को बड़ी बरकत देना मेरे जीज़ो ख़ुदांद इस कलाम के वसीला से आपको बरकत दे और आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली नई वीडियो जो मैं अपलोड करूंगा आप तक पहुंचे इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि खुदा के कलाम के, के वसीला से बहुत सारे लोग नजात को हासिल करें खुदा ना आप सबको बरकत दे आमीन